Rich and Sons इंटीरियर जिप्सम सीलिंग होलसेल सप्लायर जो है आला क्वालिटी और मयार का एक नाम। वॉलपेपर, पॉप सीलिंग, पीवीसी वॉल पैनल्स, होम इंटीरियर डिजाइनिंग का तमाम काम तसल्ली बख्श किया जाता है। फॉल सीलिंग, 2x2 पीवीसी सीलिंग, एलिफेंट सीलिंग, वॉल पैनलिंग, वॉलपेपर, विंडो ब्लाइंड्स, वुडन फ्लोरिंग, विनाइल फ्लोरिंग, सीलिंग पेंट, ग्राफी वॉल, रॉक वॉल, चिनियोटी सीलिंग। For more details, Daud Matloob 0336 7950 Mirza Fizan 0342 536020 Ali Nawaz 0314 444 668 Address CMH Road, Bagga, Jhelum, Kent।